वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज है 22 मार्च 2021 और आज से आपका एसएससी जेई का जो एग्ज़ाम है वह स्टार्ट हो रहा है और फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो भी चुका है। जितने भी आपके एग्ज़ाम में फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन पूछे गए थे सभी क्वेश्चन हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। अगर आपका भी एग्ज़ाम एसएससी जेई का है तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से हम लोग देख लेते हैं। और यह 22 मार्च 2021 को एग्ज़ाम हुआ है, मतलब आज ही हुआ है। और जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन आपके सामने हम लेकर आए हैं। सभी क्वेश्चन मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, जो बच्चे ने बताया है वही क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कीजिएगा और हैंड राइटिंग नोट्स पर ही आपको एग्जाम एनालिसिस करवाएंगे। पहला क्वेश्चन पूछा गया था, भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स डेजर्ट नाइट 21 आयोजित किया जाता है। पहला करंट अफेयर्स का सवाल पूछा गया था कि भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स डेजर्ट नाइट 21 आयोजित किया जाता है। तो फ्रांस इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रांस, भारत और फ्रांस के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स डेजर्ट नाइट 21 आयोजित किया जाता है। एक और क्वेश्चन पूछा गया था कि गाइडेड पिनाका क्या है। गाइडेड पिनाका क्या है? तो गाइडेड पिनाका बहु रॉकेट लॉन्चर है। बहु रॉकेट लॉन्चर वाला ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाता। गाइडेड पिनाका क्या है? बहु रॉकेट लॉन्चर है। अगला प्रश्न इंग्लिश से पूछा गया था, ऑर्थोडॉक्स का एंटोनिम। ऑर्थोडॉक्स का एंटोनिम तो हेरेटिकल ऑर्थोडॉक्स का एंटोनिम हो जाएगा। ऑर्थोडॉक्स का एंटोनिम क्या हो जाएगा? हेरेटिकल। हेरेटिकल जो है वह ऑर्थोडॉक्स का एंटोनिम हो जाएगा। एक क्वेश्चन रीजनिंग का भी है कि QN, RP, TS, WW और फिल इन यहाँ खाली स्थान था और FH था, तो इसमें भरना था तो इसमें AB भराएगा, क्योंकि Q 17 नंबर पर है और Q में एक जोड़े तो यह 18 हो गया। वैसे ही N 14 नंबर पर है और 14 में 2 जोड़े तो P हो गया। वैसे ही 18 में 2 जोड़ेंगे 20, 1 बढ़ा, उसके बाद 2 बढ़ा, उसके बाद 3 बढ़ा, उसके बाद 4 बढ़ेगा। तो W में 4 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? A हो जाएगा। WXYZ ए हो जाएगा। तो AB वाले ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाता। क्वेश्चन पूछा गया था कि आर्टिकल 343 से संबंधित कोई क्वेश्चन था आपके एग्जाम में, कंफर्म क्वेश्चन नहीं आ पाया है। आर्टिकल 343 से संबंधित कोई क्वेश्चन था तो आधिकारिक भाषा इसका राइट आंसर हो जाएगा। आर्टिकल 343 आधिकारिक ऑफिशियल लैंग्वेज से संबंधित है। एक प्रश्न पूछा गया था साइंस से कि ओजोन परत किसमें स्थित होता है। तो स्ट्रेटोस्फीयर में, समताप मंडल में, स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन परत स्थित रहता है। तो स्ट्रेटोस्फीयर वाला ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है। भारत का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है, ऐसे ही शायद कुछ क्वेश्चन था डेल्टा से संबंधित, तो गंगा डेल्टा इसका राइट आंसर हो जाता। गंगा डेल्टा आपके ऑप्शन में ही था, तो भारत का सबसे बड़ा डेल्टा गंगा डेल्टा हो जाता। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, मन्नार की खाड़ी कहाँ स्थित है। तो हिंद महासागर में। मन्नार की खाड़ी कहाँ स्थित है? हिंद महासागर में मन्नार की खाड़ी स्थित है। इस वीडियो को आप लोग लाइक कीजिएगा और कुछ क्वेश्चन अगर छूट जाए तो आप कमेंट बॉक्स में मैं जरूर बताइएगा कि सर यह क्वेश्चन छूट गया, ताकि हम फिर से एनालिसिस करवा सके। रीजनिंग में काउंटिंग ऑफ फिगर से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। काउंटिंग ऑफ फिगर आप लोग देख के जाइएगा। जिनका भी आने वाले शिफ्टों में एग्जाम है या कल है, वह काउंटिंग ऑफ फिगर पर ज़्यादा फोकस करेंगे। और नो सूनर, इंग्लिश में एक नो सूनर इरॉर से क्वेश्चन आया था, तो नो सूनर उसमें इरॉर था, वही सही आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन पूछा था कि विद्युत उपकरणों में मिश्र धातु का उपयोग होता है। विद्युत उपकरणों में एक मिश्र धातु का उपयोग होता है, तो वह मिश्र धातु कौन सा है? तो वह निकोम है। निकोम है वह मिश्र धातु। क्वेश्चन आपसे पूछा था कि विद्युत उपकरणों में किस मिश्र धातु का उपयोग किया जाता है, तो निकोम मिश्र धातु का। LCM से आपके एग्जाम में क्वेश्चन थे, HCF से क्वेश्चन थे, परसेंटेज से क्वेश्चन थे और वर्क से क्वेश्चन थे। फिर से एक करंट अफेयर्स का सवाल है कि ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2020 से पूछा था, तो यह कन्फर्म नहीं है लेकिन पूछा था, ऐसा बच्चों का कहना है कि ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2020 से एक सवाल था। तो हो सकता है भारत का स्थान पूछा हो, तो भारत उसमें 7वें नंबर पर रहा।
7वें नंबर पर भारत रहा था। अगला क्वेश्चन पूछता है कि गर्म करने पर चालक का प्रतिरोध क्या होता है, तो घटता है। जब चालक को गर्म किया जाता है तो उसका प्रतिरोध जो घटता है। जो क्वेश्चन आपको याद हो मेमोरी बेस्ड वो हमारे साथ आप शेयर करें, ताकि जिनका भी एग्जाम आने वाले शिफ्टों में है उन्हें कुछ मदद मिल सके। अगला क्वेश्चन पूछा था 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में अध्यक्षता किसने की, तो 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजमूदार ने की। 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में अध्यक्षता अंबिका चरण मजमूदार के द्वारा किया गया। अगला क्वेश्चन पूछा था पानी में घुलनशील विटामिन कौन सा है, तो B+C, विटामिन बी और विटामिन सी पानी में घुलनशील है। अब आपके ऑप्शन में विटामिन बी था या विटामिन सी, ये तो आप ही बता सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन ऐसा पूछा गया था कि पानी में घुलनशील विटामिन कौन सी है, B+C। अगला है लोकसभा का आर्टिकल पूछा था आपके एग्जाम में, तो लोकसभा का आर्टिकल 81 होता है, 81 लोकसभा का आर्टिकल है। और भी याद रख लीजिए, जैसे संसद से पूछा जा सकता है कि संसद का आर्टिकल 79, राज्यसभा का आर्टिकल 80 और लोकसभा का आर्टिकल 81। तो इसको याद करने का ट्रिक है सरला। सरला आप याद रखते हैं तो संसद, राज्यसभा, लोकसभा 79, 80, 81 आप इस तरह से याद कर सकते हैं। बौद्ध संगति से एक प्रश्न थे, बौद्ध संगति से, तो बौद्ध संगति कुल 4 हुए। फर्स्ट हुआ राजगृह में अजात शत्रु के शासनकाल में, सेकेंड हुआ वैशाली कलाशोक के शासनकाल में, तीसरा हुआ पाटलिपुत्र अशोक के शासनकाल में, चौथा हुआ कश्मीर कनिष्क के शासनकाल में। तो अब क्या क्वेश्चन था कंफर्म नहीं आ पाया, लेकिन यह जरूर मालूम है कि बौद्ध संगति से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा था। अगला पूछा था कि पेंटागोनिया मरुस्थल कहाँ है, तो पेंटागोनिया मरुस्थल अर्जेंटीना में। पेंटागोनिया मरुस्थल कहाँ है, तो पेंटागोनिया मरुस्थल अर्जेंटीना में। अगला क्वेश्चन पूछा था रेबीज का वायरस का नाम क्या है, तो रेहल्डो वायरस। रेबीज का वायरस का नाम रेहल्डो वायरस है। तो अभी तक कुल हमारे पास इतने ही प्रश्न आ पाए हैं जो आपको हमने करवा दिया। प्रश्न हमारे पास आते जा रहे हैं, वैसे वैसे आपके लिए एनालिसिस लेकर आते रहें। आप इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक देखे होंगे और आप सभी क्वेश्चन से परिचित होंगे जो आपके एग्जाम में आज पूछा गया था। जिन लोगों का भी अगले दिन एग्जाम है वह ध्यानपूर्वक सभी क्वेश्चन का एनालिसिस करें, जो भी हम करवाएंगे या कोई भी चैनल वाला करवाए उससे आप लोग देख लीजिएगा। और जैसे ही हमारे पास और कुछ क्वेश्चन आते हैं वैसे आपके लिए फिर से हम एग्जाम एनालिसिस लेकर आएंगे। और अगर आपका भी एग्जाम था और आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में जाइए और वहां आप कुछ क्वेश्चन जो आपको याद हो कमेंट कर दीजिए, ताकि हम बच्चों को बता सके कि इस प्रकार के इस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है। जो लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हो जल्दी से लाइक कर देंगे, और जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।